तो ये है आपकी आज की फरमाइश। दोस्तों आज जो आपकी फरमाइश का गाना है वो बहुत ही हार्ट टचिंग है, जो है स्केम 1992 का मत कर माया को अहंकार। बहुत ही प्यारा गाना है। इसके लिए अचानक से काफ़ी ज़्यादा रिक्वेस्ट आने लगी हैं, तो इसलिए मैं पहले की रिक्वेस्ट छोड़कर इसको तैयार कर रहा हूँ। आपकी रिक्वेस्ट सर आँखों पर। तो चलिए इसे भी बहुत ही आसानी के साथ सीख लेते हैं। नमस्कार, मैं हूँ संजय और आप देख रहे हैं सीखो सरल। तो इस मधुर संगीत को हम शुरू करेंगे मिडिल ऑक्टेव के जी शार्प से। इस गीत के लिए जो मैंने टोन सेलेक्ट किए, ये ऑर्गन की टोन है। आप हारमोनियम की भी कोई टोन सेलेक्ट कर सकते हैं या जो भी आपको पसंद हो। इसमें टोन का जो नंबर है वो 16 नंबर है और ये जो मॉडल है ये केसियो का SA78। तो ये जो गीत है ये जितना सुंदर गीत है उतना ही इसको बजाना भी आसान है। सिर्फ 4-5 लाइन आप सीख लेंगे तो सारा का सारा गीत आप खुद प्ले कर सकते हैं। तो गीत का जो फर्स्ट पार्ट है, पहले मैं आपको प्ले करके दिखा रहा हूँ कि किस तरह से प्ले होगा और फिर आपको मैं एक एक लाइन को स्टेप बाय स्टेप नोटेशन के साथ बताता चलूँगा। तो देखिए किस तरह से प्ले होगा। ठीक है, तो फर्स्ट पार्ट इस तरह से प्ले होता है। अब इसको हम धीरे धीरे समझ लेते हैं एक एक लाइन को। तो फर्स्ट लाइन है मत कर माया को अहंकार। देखिए अब इसको धीरे धीरे देखिए, मत कर माया को अहंकार। ठीक है, मत कर माया को अहंकार, अहंकार। ठीक, ठीक। अब इसके बाद दूसरी लाइन भी सेम ही है, बस स्टार्टिंग में थोड़ा सा अंतर है। दूसरी लाइन है मत कर काया को अभिमान। देखिए तो ये भी वैसी है। इसमें स्टार्टिंग में हमने क्या किया, मत कर, इसमें क्या किया ये चीज, मत कर, ऐसे मत कर। ठीक, ए शार्प सी, ए शार्प सी। अब इसके आगे काया को अभिमान, अभिमान। ठीक, मत कर काया को अभिमान। अब इसके बाद तीसरी लाइन है काया गार से काची, तो ये स्टार्ट होगी ए शार्प से। सब लाइन सिंपल है एकदम। देखिए काया गार से काची। ठीक, अब इसके बाद अगली लाइन ओ काया गार से काची, तो ये स्टार्ट होगा डी शार्प से हायर ऑक्टेव के। ओ काया गार से काची, ये थोड़ा ऊपर के नोट से शुरू करेंगे इस लाइन को, यहाँ से इस तरीके से। देखिए ओ काया गार से के लिए एफ शार्प पहुँच जाएंगे, फिर काची वापस का ची, तो कैसे होगा। ठीक, और इसके बाद है ओ जैसे ओस राम मोती। तो इसमें क्या किया, वहीं से शुरू करेंगे रे जैसे ओस, ओस के लिए पहुंचेंगे एफ शार्प, ओ फिर वापस एफ स, ओस के लिए एफ शार्प एफ, अब रा, रा के लिए डी शार्प, फिर मोती, मोती के लिए सी शार्प सी ए शार्प, तो कैसे प्ले हो गए, रे जैसे ओस राम मोती। ठीक, तो आप लोगों के लिए सीखने के लिए जो कुछ भी था वो सिर्फ इन्हीं लाइनों में था। अब इसके बाद जो लाइनें आएंगी वो सारी लाइनें वही लाइनें होंगी जो आप सीख चुके हैं। लाइनों के जो लिरिक्स हैं, जो बोल हैं, वो बस चेंज हो जाएंगे, वो अलग हो जाएंगे, मगर जो धुन है, जो नोटेशन है, वो बिल्कुल सेम वही की वही रहेंगी जो आप सीख चुके हैं। जैसे कि अगली लाइन है झोंका पवन का लग जाए, तो सेम टू सेम वही लाइन है,
मत कर माया को अहंकार। देखिए झोंका पवन का लग जाए। देखिए ठीक सेम टू सेम वही लाइन है, सेम नोटेशन, तो आपको वैसे ही प्ले कर देनी है, ऑटोमेटिक आपकी प्ले हो जाएगी झोंका पवन का लग जाए। इसके बाद झपका पवन का लग जाए, तो ये भी वैसे ही प्ले करना है जैसे सेकंड लाइन प्ले करी थी। मत कर काया को अभिमान, सेम वही है ठीक। उसके बाद काया धूल हो जासी, तो वही है जैसे हमने तीसरी लाइन प्ले करी थी काया गार से काची, तो सेम वही है ये भी काया धूल हो जासी ठीक। तो सेम टू सेम वही लाइनें हैं, बस आपको रिपीट करनी है। और उसके बाद अगली लाइन है काया तेरी धूल हो जासी, तो ये भी ऐसी है ठीक है। अगर आपने अच्छे से प्रैक्टिस कर ली फर्स्ट पार्ट की तो बाकी के जो पार्ट हैं वो आप आराम से प्ले करते जाएंगे। तो इसी तरह से आगे के जितने भी पैराग्राफ आएंगे वो सब आपको बिल्कुल ऐसे ही प्ले करते जाना है। तो उम्मीद करता हूँ बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा आपके। तो मिलते हैं आपसे अगली रिक्वेस्ट के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद। दोस्तों कैसा लगा आज का वीडियो कॉमेंट करके जरूर बताइएगा, और अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। और जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं या जिन्होंने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज फटाफट कर लीजिए, और साथ ही साथ सब्सक्राइब के बगल में जो बेल आइकन का बटन होता है, जो घंटी वाला निशान होता है, उसको दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा, जिससे वीडियो अपलोड होते ही उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। और अगर सीखो सरल पर आप और भी सुपरहिट सॉन्ग पियानो और हारमोनियम पर प्ले करना सीखना चाहते हैं तो लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे मिल जाएगा। तो मिलते हैं आपकी अगली फरमाइश के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।